मेरा नाम पम्मी सिंह है और मैं रनिया कानपुर देहात में रहती हूँ। फिर मेरे मन में विचार आया कि यहाँ पे ठेकेदारी टाइप का काम चलता है, मशीनें चलती हैं, वैक्यूम लोडर चलता है। तो मेरे भाई के पास मशीनें थी कैट की। तो बहुत थोड़ा सा स्थिति बहुत ख़राब थी क्योंकि मेरे हस्बैंड बीमार थे और मैं अकेली थी, तो बच्चे भी थे, पढ़ाई थी चूँकि। तो उससे ने मुझे बताया कि आप एक मशीन बना लीजिए कैट का। आशीष चौहान जो कैट के डीलर हैं वो आए, उन्होंने मेरा सपोर्ट किया बहुत और मैंने मशीन बनाई, एक मशीन। फिर वो मशीन जब चलने लग गई तो कैट की मशीनें चूँकि मैंने फिर दूसरी बनाई, तीसरी बनाई, अब चौथी बनाने जा रही हूँ। तो ऐसे अब फिर जब मशीन एक बना ली, फिर मकान प्लॉट लिया, मकान बनाया, बेटी की शादी की और अब तो सब कुछ नॉर्मल हो गया। ये सफ़र है अभी का और आगे भी अब इस सफ़र को रुकना नहीं है, चलते ही रहना है। तो अब तो मेरा एम है मशीनें बनाने का। तो अब वो जब मशीन लेती हूँ तो हर बार कोई और आता है, कहीं कोई और आता है, लेकिन मुझे भरोसा हो गया है इस कैट की मशीन से, तो मैं इसी से अपना रिश्ता रखना चाहूँगी हमेशा का, लाइफ टाइम। तो स्थिति में जो सुधार आया तो ये मेरी कैट की मशीनों से आया है। तो जब मैं फर्स्ट मशीन ली मैंने, फिर सेकंड जब ली बैकहो लोडर, तो और कंपनियां आई मेरे पास कि आप हमारी मशीन लीजिए, हमारा बनाइए। जब मैंने बैकहो लोडर बनाया और सेकंड टाइम जब बैकहो लोडर बना रहे थे तो दूसरी कंपनियां आई मेरे पास कि आप हमारा लीजिए, हमारी मशीन बनाइए। तो फिर मैंने कंपैरिजन किया तो मुझे लगा कि इसमें और उसमें डिफरेंस है और मशीनों में। इसमें क्लोस्कर का इंजन है और जो मशीनें हैं वो अपना खुद का इंजन बनाती हैं, कोई कुछ। तो क्लोस्कर जाना माना इंजन है और उसमें ऑयल भी कम लगता है। हमारी मशीनें जो कैपेसिटी भी बहुत है, अन्य मशीनों की अपेक्षा इसका जो लोडिंग है वो इसकी फास्ट है, बूम फास्ट चलता है। तो इसलिए हमें लगा कि हम इसी कैट ही से अपना रिश्ता बनाए रखें और इसीलिए हम सजेस्ट भी करते हैं किसी और को भी कि आप लीजिए। और देहात में कई मशीनें मैंने बोला है तो मेरे कहने से लोगों ने लिया भी है और हम तो लेते ही हैं और लेते ही रहेंगे। और जब मैंने कैट बनाया तो मेरी दुनिया बदल गई और आज मुझे लोग जानते हैं कानपुर देहात में कि एक कोई व्यापार करती है और कोई महिला है। लोग मुझसे पूछने आते हैं कि आप कैसे इतना डेवलप किए इतने दिनों में। कैनवल और कैट से जब से जुड़े हैं हम तो हमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आया। पहले हमें पार्ट्स की प्रॉब्लम आती थी और अब हमें सब कुछ अवेल हो जाता है और ब्रेक डाउन नहीं होना पड़ता मशीन को, तो इसलिए खुश हैं। और सर्विसेज के लिए फ़ोन करो तो बंदे अवेलेबल होते हैं तुरंत और इंजीनियर सारा सब हेल्प करती है हमको कैट। इसलिए तो मैं तो यही कहती हूँ, थैंक्स कैट और कैटरपिलर।